नमस्कार भाई। No.1 बर्बरी गॉड फॉर्म एक शानदार क्वालिटी का लॉट निकला है। जो सारा माल फॉल सेल के लिए अवेलेबल है और इसमें से एक दो पीस भी कोई चाहता है तो होम डिलीवरी नहीं हो पाएगी, घर पे ही आके लेना पड़ेगी। मेरा नाम है सर्विस कुमार, मास्टर नाम से लोग जानते हैं हमें। मैं डिस्ट्रिक्ट इटावा स्टेट बिहार से हूँ। और जिस भाई को 1 से 2 लीटर दूध में बरबरी चाहिए शानदार क्वालिटी में, ये 35-40 बकरी का लॉट है। सारी बकरियां गुलदार हैं। मैं ये बकरी 3 से 4 बच्चे अवेलेबल कराती है। 4 मंथ प्रेग्नेंट है ये। ले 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 हाँ, यही बनाया।